फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे कैसे टाइपेट रजिस्टर सेट किए जाते हैं। ये देखिए टाइपेट रजिस्टर ढक्कन है, बोले तो टाइपेट नट। इसको खोलेंगे, अभी खोल के हम आपको बताएंगे कैसे इसको सेट करेंगे। ये इसमें पिले रहती है, इसकी पिले कैसे हम ख़त्म करते हैं। आप देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल। हमारे चैनल पर अंत तक बने रहिए, जिससे आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। कैसे हम आपको दिखा रहे हैं। ये है टाइपेट रजिस्टर, थोड़ा सा गर्म है। इसको हम ये टीडारने की आवाज़ आ रही थी। देखते रहिए हमारे यूट्यूब चैनल, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और वीडियो पूरी देखें अंत तक, जिससे आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। हम आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियो ला सकें। और आप नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। ये ऊपर वाले ढक्कन खोल लिए, अब नीचे वाला हम कैप खोलेंगे, इसका टाइपेट वाला जो लगा तो सही रेंज। देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और वीडियो ऊपर खोल अंत तक बने रहिए। लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल। ये दूसरा ढक्कन है, ये टाइपेट रजिस्टर वाला, जो कि खुल गया। अब इसमें पिले ज़्यादा है, हल्की हल्की, उसकी वजह से आवाज़ गाड़ी कर रही है। बहुत पिले हैं। लाइक शेयर कमेंट जरूर करें, सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल और वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए। हमारा बताने का यही तात्पर्य है। अब हम 8 नंबर पाने के माध्यम से इसको टाइट करेंगे, टाइपेट को, टाइपेट नट रजिस्टर को, क्योंकि इसमें प्ले है, इसी की वजह से गाड़ी खिटखिटा रही है। इसमें खिटखिटाने की आवाज़ आ रही है। देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। वीडियो शेयर करें, कमेंट करें, वीडियो अच्छी लगे। नट पहले चेक कर रहे हैं, पहले है सही है कि नहीं सही है। ये सारी जानकारी हम आप तक पहुँचा रहे हैं। वीडियो में अंत तक बने रहिए, इससे आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। लाइक शेयर कमेंट जरूर करें, सब्सक्राइब करें। ये नट है स्लिप, इसलिए हम इसको खोल लेते हैं। इसमें दूसरा नट लगा के टाइट करेंगे, जो कि टाइट कर तो देंगे और फिर ढीला होके आवाज़ देने लगेगा। इसीलिए हम ये है टाइपेट रजिस्टर नट, जो इसकी चूड़ी स्लिप हो चुकी है, इसीलिए अब इसमें हम टाइप लगा लेते हैं। टाइप लगा लिया और इसको रेंच के माध्यम से टाइप करेंगे, रेंच के माध्यम से इसको टाइप करेंगे। टाइप कर लिया है। हमारा चैनल वीडियो अच्छे लगे तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें।